बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू सना जी हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। सना जी हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। व्यूवर्स, आज का हमारा टॉपिक फेस वाइटनिंग मास्क के बारे में है। आज मैं आपको बहुत ही अच्छी और सस्ती होम रेमेडी बनाना सिखाऊंगी। इस मास्क के इस्तेमाल से ना सिर्फ आपका रंग गोरा होगा, बल्कि इससे आपके चेहरे पर अगर दाग धब्बे और निशानात है वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इस मास्क के इस्तेमाल से आपका चेहरा मौसमी असरात से भी महफूज रहेगा। व्यूवर्स, इस मास्क को बनाना और इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें सिर्फ 2 चीज़ें चाहिए। वो 2 चीज़ें क्या है, आइए आपको बताते हैं। इसके अज्जा नोट कर लें। 1 चम्मच चाहिए ग्राम फ्लोर यानी बेसन, 1 चम्मच अड़के गुलाब। तरकीब, तैयारी और ट्रिक का इस्तेमाल। व्यूवर्स, अगर आपकी स्किन नॉर्मल और ऑयली है तो आप अड़के गुलाब इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ड्राई स्किन है तो आप अड़के गुलाब की जगह योगर्ट यानी दही इस्तेमाल कर लें, क्योंकि इससे ऐसा ये होगा कि आपकी स्किन ड्राई है तो और ज़्यादा ड्राई यानी खुश्क हो जाएगी, तो लिहाजा ड्राई स्किन वाले दही का इस्तेमाल करें। व्यूवर्स, आपने करना क्या है, 1 चम्मच बेसन में 1 चम्मच अड़के गुलाब डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। फिर आप इसे अपने चेहरे पर लगाएं। लगाने के बाद 20 से 30 मिनट लगा रहने दें। इसके बाद आप अपना चेहरा ताज़े पानी से धो लें। इस मास्क के एक बार ही इस्तेमाल से आप बहुत अच्छे नतीजे आपको नज़र आएंगे। आप ये मास्क हफ्ते में 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल ही नेचुरल मास्क है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। अगर आप ये मास्क इस्तेमाल करते रहें तो आपकी रंगत में निखार आता रहेगा और आपका चेहरा चांद की तरह चमक जाएगा। इस मास्क के इस्तेमाल से आपको किसी महंगी महंगी क्रीम्स और ब्यूटी ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं रहेगी। बहुत ही ज़बरदस्त मास्क है। सो व्यूवर्स, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी बाकी वीडियोस की तरह ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपना कीमती फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब मुझे इजाज़त दें, अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह आपका हामी और नासिर। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।